हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। और इस ब्लॉग में मैं आप लोगों को मशीन से जुड़ी कुछ खराबी जो आ गई मेरे मशीन में उसके बारे में बताऊंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे मशीन से भारी आवाज़ आ रही है और इसको ठीक करने के लिए मैंने मशीन को यहाँ से उसके नीचे वाले बॉक्स से निकाल दिया। अब ये जहाँ पे बॉबिन केस लगता है उस प्लेट को मैं खोलूँगी और इसके लिए स्क्रू ड्राइवर का हेल्प लेती हूँ। और देखिए ऐसे ऊपर वाला प्लेट निकाल के और इसको खोल लेना है। और फिर खोलने के बाद जहाँ पे ये बॉबिन केस लगता है, ये प्लेट जो होती है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये देखिए धागा फंसा हुआ है। इसकी वजह से क्या होता है कि मशीन में आवाज़ आती है। जब भी मशीन में आवाज़ आए तो इसका मेन कारण यही होता है कि यहाँ पे धागा फंसा हुआ रहता है। तो आप इस प्लेट को निकाल के, अगर हाथ से नहीं निकलता है तो इस तरह आप स्क्रू ड्राइवर से निकाल के और अच्छे से अंदर की सफाई कर लीजिए। और ये देखिए कपड़े की सहायता से अच्छे से साफ़ कर लीजिए, इसको भी साफ़ कर लीजिए। और वो जिसमें बॉबिन केस लगता है उसको भी अच्छे से साफ़ कर लीजिए। और साफ़ करने के बाद फिर इसमें फिट करिए। और अगर मतलब मशीन की आप टाइम पे सफाई करते रहेंगे तो मशीन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब देखिए जहाँ पे ये प्लेट लगना है वहाँ पे भी सफाई कर लेते हैं और सुई के नीचे भी अच्छे से सफाई कर लेते हैं। फिर इसके बाद इसको फिट करेंगे हम। तो आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट और जो बॉबिन के जहाँ पे लगता है वो जस्ट अपोजिट होंगे ये दोनों एक दूसरे से, तभी इसमें फिट होगा। मतलब एक दूसरे के आमने सामने होंगे। अगर एक जगह दोनों को करके लगाएंगे तो नहीं लगेगा। ये देखिए ये वाला प्लेट नीचे है तो वो जो इसमें हैंडल है जिसमें बॉबिन केस लगता है उसको ऊपर करना पड़ेगा। फिर इसके सारे स्क्रू को टाइट कर देंगे और फिर हम देखिए चलाते हैं तो आवाज़ थोड़ा कम आ रही है। मतलब ये मशीन की नॉर्मल आवाज़ है। और फिर उसके बाद मेरे मशीन में एक और प्रॉब्लम आ गई थी कि मशीन में अच्छे से मतलब सिलाई नहीं आ रही थी। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ये सुई निकाल ली है। तो सुई निकाल के और मैं सिलाई करती हूँ, तब कहीं जाके वो सिलाई आती है। क्योंकि अगर जो ये देखिए ये सुई का जो चिपटा हुआ भाग है वो अंदर की तरफ रहेगा और जो उठा हुआ भाग है वो बाहर की तरफ रहेगा। तो जो चपटा हुआ भाग है वो अंदर की साइड करके आपको लगाना पड़ेगा, तभी वो सुई सीधी कहलाती है। और जब भी मशीन ना चले तो सबसे पहले आप अपनी सुई को चेक करिए। देखिए मैंने सुई को चेक किया तो ये मेरा मशीन चलने लगा। तो मेरे मशीन में दो प्रॉब्लम आ गई थी। एक तो आवाज़ भी बहुत कर रहा था और दूसरा सिलाई भी नहीं आ रही थी। तो इस तरह मैंने बना लिया। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स।